तो वाह बच्चों, इतने सारे यहाँ पर खिलौने। ये क्या? ओ ये तो एक मैजिक बैग है। तो यहाँ पर एक भैया बैठे हैं। वाह ओ बच्चों, मैं देखो अभी घर के अंदर आया हुआ था और यहाँ पर घर के अंदर इतने सारे खिलौने रखे भैया ने। ओ नो नो, ये क्या? भैया का तो यहाँ पर फेस ही नहीं है और ये तो पूरे ब्लैक दिख रहे हैं। कोई बात नहीं, इनकी मदद करेंगे हम। ये देखो इतने सारे यहाँ पर खिलौने हैं। वाह बच्चों, अभी हम आपको ये चला के दिखाएंगे। वाह ये देखो बच्चों, इतने सारे खिलौने, यहाँ पे इतनी सारी ट्रेन वगैरह। भैया ने ये सब बेचने को रखे हैं क्या? क्या भैया आपने ये सब बेचने हैं क्या? बेचने हैं मैंने। वाह बहुत बढ़िया है। मुझे लग रहा है ये ट्रक काफी बढ़िया है, मुझे ये लेना चाहिए। भैया मुझे ये ट्रक चला के दिखाओ, ये ट्रक मुझे लेना है। ओ वाह, ट्रक तो काफी बढ़िया है, बहुत अच्छा चलता है। वाह ये देखो, टिल लिप टिल लिप टिल लिप टिल लिप टिल लिप टिल लिप टिल लिप। चलो चलो इसको मैजिक बॉक्स में डालें। ये रहा हमारा मैजिक बॉक्स। चलो चलो इसको हम इसमें डालें। वाह चला गया। अब हम दूसरा लेंगे। ओ वाह बच्चों, ये देखो हेलीकॉप्टर है। वाह ये देखो ऐसे चलता है। वाह भैया मुझे ये खिलौना चाहिए, मुझे पसंद आया है। ले जाओ ले जाओ। चलो ले लेता हूँ। बच्चों ये रेड कलर का सब्सक्राइब दिख रहा होगा, इसको दबा दो दबा दो। दबाने से क्या होगा, इस वाली गाड़ी की ऊपर एक डमरू सा आ जाएगा। वाह बच्चों दबा दो जल्दी जल्दी दबा दो बच्चों, मुझे आप बहुत पसंद हो बच्चों। ये देखो यहाँ पर ये क्या, इस वाली गाड़ी के ऊपर तो एक बॉल आ रहा है। वाह काफी बढ़िया है। चलो चलो इसको साइड पे रखें। ओह छोटी गाड़ी आ गई। वाह बच्चों ये देखो डंपर है, और सॉरी ये तो ट्रक है। वाह बहुत बढ़िया है। मुझे लग रहा है 10-20 रुपए का है। भैया ये कितने का है? 20 रुपए का। 20 रुपए का। वाह वाह 20 रुपए का। चलो चलो इसको हम साइड पे रखें। वाह ओ नो नो नो, ये क्या? यहाँ पर एक डॉल भी है। हेलो हेलो डॉल। ओ यहाँ पर पीछे एक टेडी बियर है। वाह अरे ये तो एक बच्चा है छोटा वाला। बच्चों आपको ये वाला बेबी पसंद है क्या? सब्सक्राइब करके मुझे बता देना। वाह बहुत बढ़िया है। हेलो हेलो हेलो। ये क्या? यहाँ पर तो एक घोड़ा है। वाह चलो इसको चला के दिखाएं। वाह बच्चों कितने खूबसूरत लग रहे हैं ये सब खिलौने। वाह इंटरेस्टिंग। वाह ओह ये क्या? यहाँ पर एक गाड़ी आई। ये देखो बच्चों, गाड़ी आए, गाड़ी वाला आया, घर से कचरा निकाल। वाह ये देखो, यहाँ पर देखो भैया खेल रहे हैं। वाह वाह बहुत बढ़िया है। वाह बहुत अच्छा लग रहा है। ये क्या? तोता है, तोता तोता। वाह ओ घर के आगे तो यहाँ पर पटाखे भी हैं। ओ वाह ये देखो बच्चों, ये तोता है। लेकिन वो बच्चों मुझे बहुत दुख हो रहा है, क्यों? क्योंकि इसकी पीछे वाली पूंछ टूट गई है। चलो कोई ना, इसको हम नहलाएंगे, इसको हम रखेंगे गाड़ी के ऊपर। ओ ये क्या? पीछे तो गाय भी है और यहाँ पर एक डंपर है। वाह बहुत बढ़िया है। भैया भैया मुझे गाय नहीं चाहिए, मुझे पटाखे चाहिए हैं। ओ वाह भैया ने मुझे पटाखे दिए। ये देखो बच्चों, ये है कोयल, इसको हम गाड़ी में कर देंगे लोड। ओ भैया मुझे गाय भी चाहिए। गाय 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 गाड़ी में डालो, गाय को गाड़ी में डालो, मुझे चाहिए। वाह बच्चों ये देखो इतने सारे खिलौने, मुझे काफी मजा है बच्चों खेलने में। ये सब्सक्राइब वाला बटन दबा दो बच्चों। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।